हेलो गाइज, आज हम डाबर हनी टच कफ सिरप के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। डाबर हनी टच कफ सिरप मार्केट में इजीली मिल सकती है। यह हर एक फार्मेसी के ऊपर उपलब्ध मिलेगी। डाबर हनी टच कफ सिरप के अंदर हनी, तुलसी, मुलठी, सूंठी और बानफसा पाया जाता है। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है और यह जल्दी से जल्दी कफ और गले की खराश को दूर करती है। यह सेफ और इफ़ेक्टिव है। इसके अंदर किसी भी प्रकार का अल्कोहल नहीं पाया जाता। चिल्ड्रन के अंदर हम 1 टीस्पून या 5 ml 3 या 4 टाइम्स ए डे और अडल्ट के अंदर 2 टीस्पून 10 ml 3 या 4 टाइम्स ए डे। थैंक यू सो मच।